हट साला, थोड़ा आराम से आया करो। सुन बे, पूरे 5,000 का ठेका लिए गेहूं काटने का। पूरे दिन में आज काट के इसको निकल जाएंगे। अबे तू टेंशन मत ले, पूरा दिन क्या 2 घंटे में काट कर निकल जाएंगे। बस देखी जाओ इसमें साले तू हट साला, ऐसे ही 2 घंटे में काट के निकल जाओगे। जाके उधर काट। रुको जरा, सबर करो। अबे साले उड़ उड़ के काटो बे। अबे साले वहाँ कहाँ पहुँच गया बे? वो दूसरे का खेत है। भाई दूसरे के खेत में इस हिसाब अबे से साला काट किसके रहा है। खेत में नहीं आया? वापस चल उसी खेत में। और अभी तो रुको। अबे ये कहाँ पहुँच गए? घर पे पहुंच गए, खाना खाने का टाइम हो गया ना। सारी बात